Good morning, students. Once again I am here with the last topic of your chapter, seed, fruits, apomixis and polyembryony. So I am starting from the very first one topic, seed. Since we discussed in the previous class in post-fertilization events, what happens in the post-fertilization events? After fertilization, the fertilized ovule converts into seed and ovary develops into fruit. And the rest of the remaining flowering plants start to fall off, and finally the seed is enclosed inside the fruit. So here I'm starting from the very first one topic, seed. Actually, what is seed? What is its structure? What is its function? And what is the importance of seed? So since we know that seed is the final product of the sexual fertilization, sexual reproduction. This is the main motto of the sexual reproduction, to produce seeds, because seeds are going to be germinated and the seeds are going to be produced a new offspring. So what are seeds? You know very well that. And where seeds are situated, you know very well that. Seeds are the kind of fertilized ovule. Once again I am writing here, ovule when gets fertilized, now it converts into seed. Okay, and it is enclosed inside the fruit. Now there are two types of seeds are there. Now what are these two seeds? I am going to tell you that. The first one seeds are called as albuminous seeds. The first seeds are called as albuminous seeds. And the second seeds are called as non-albuminous seeds. Okay, now what is the difference between albuminous and non-albuminous seeds? Yesterday I told you that when I was speaking about endosperm, I told you in some seeds the endosperm is completely consumed. So if there is no endosperm inside the seed, then it will referred as non-endospermic. I have to say that non-endospermic, it means there is no residue of endosperm is there. These are called non-albuminous seeds. And in some seeds, some little bit amount of endosperm remains, and such seeds are called as albuminous seeds or endosperm persist. I can write down endosperm persist. ठीक है? Okay, what are the examples of albuminous seeds? Rice, gram. These are the examples of albuminous seeds. While or wheat is also the example of albuminous seed. While any leguminous plant, we can say that pea plant is the example of non-albuminous seeds. Now I am telling you about the parts of the seed. If you will observe a seed, now you have very common example. If you will observe a gram seed, what is the outermost layer of the seed? It is called as seed coat. The outermost part of the seed is called as seed coat. It has two layers. The outer layer is called as testa, and the inner layer is called as tegmen. Actually, from where testa and tegmens are developing, I am going to tell you once again. I am showing the figure which we discussed in the earlier classes. Okay, once again I am drawing here. If you will see the structure of a seed, you will see that there are two layers of, there are few layers of integument. Okay, this is a structure of one ovule. This outer layer, this is inner layer. Okay, from here you can easily observe that the outer integument develops into testa, and the inner integument, it develops into tegmen. Is it clear? So from where the testa and tegmens are originated, you can easily observe here. This is the outermost layer of the seed. This is called seed coat, and the seed coat develops from integument of the ovule. Is it clear? Now the another thing which is present inside the seed is called as cotyledons, and yesterday we discussed about cotyledons. Cotyledons might be one or it may be two. If
one cotyledon is there, it is monocotyledonous plant. If two cotyledons are there, then it is called dicots. Okay. Now, what is the role of cotyledons? Cotyledons' role is to store food, and this food is used while the seed is going to germinate. यानी seed germination के time पे इस cotyledon का role होता है. ये food ये क्या करता है? Nourishment provide करता है germinating seeds को. Is it clear? Is it clear? Yes. Okay. इसके अलावा तीसरा जो इसमें होता है, first हो गया आपका seed coat, second is your cotyledon, and third one is embryo. Seed encloses embryo, and embryo finally develops into a new young one. Is it clear? So this is all about seed. And one more thing I am going to tell you, that what is the another thing which is present in some seeds, it is called as perisperm. There is a little bit difference between endosperm and perisperm. You might be confused, तो मैं आपका confusion दूर कर रहा हूँ. एंडोस्पर्म तो क्या होता है कि जो आपका पोलर न्यूक्लियाई है मेल गैमेट के साथ फ्यूज होकर के एंडोस्पर्म बनाता है. और वहीं आपको ध्यान होगा कि ये ओव्यूल का जो स्ट्रक्चर है, ओव्यूल के इस स्ट्रक्चर में ये जो सेल्स होती हैं, इन्हें बोलते हैं न्यूसेलस. क्या बोलते हैं? न्यूसेलस. और जनरली ये जो न्यूसेलस की सेल्स हैं, ये ओव्यूल के डेवलपमेंट के टाइम पे सारी की सारी कंज्यूम हो जाती हैं. बट इन सम केसेस लाइक ब्लैक पेपर में आपको ये देखने के लिए मिलेगा. इन केस ऑफ द ब्लैक पेपर यू विल ऑब्जर्व हेयर कि क्या होता है कि ब्लैक पेपर में होता है, बीट रूट में होता है, ब्लैक पेपर में होता है, बीट रूट में होता है. व्हाट हैपेंस कि जो आपका ये न्यूसेलस की सेल्स हैं, न्यूसेलस सेल्स ऑल्सो परसिस्ट एंड व्हेन द न्यूसेलस सेल्स आर ऑल्सो रिमेनिंग देयर, देन वी कैन से दैट द पेरिस्पर्म इज प्रेजेंट इनसाइड द सीड. सो एंडोस्पर्म और पेरिस्पर्म में क्या डिफरेंस है, आपको ये जानना जरूरी है. एंडोस्पर्म तो आपका ट्रिप्लॉइड न्यूक्लियस हो गया, वहीं पेरिस्पर्म जो है न्यूसेलस की जो सेल्स हैं, अगर वो सीड में परसिस्ट कर जाती हैं तो इसको हम बोलते हैं कि पेरिस्पर्म है. क्लियर? एंड सिंस द सीड फॉर्मेशन टेक्स प्लेस and seed gets mature, after maturation what happens, जब seed mature हो जाता है, तो mature होने के बाद seed धीरे धीरे dehydrated होना start होता है और एक inactive stage पे चला जाता है जिसको बोलते हैं dormancy. Is it clear? And dormancy में जो है seed जो है काफ़ी दिनों तक viable रहता है. ये viability period अलग अलग plants में क्या होती है, अलग अलग होती है. किसी plant में 1000 ईयर तक भी देखी गई है, किसी में 10,000 ईयर की भी होती है, किसी में केवल 2 to 3 month होती है. तो viability period जो आती है, दिस इज ड्यू टू द डॉर्मेंसी, क्योंकि इसकी वजह से जो seed है वो inactive stage पर चला जाता है, metabolic activities बहुत slow हो जाती हैं. Is it clear? Now the next topic is fruit. Now how the fruit develops? The ripened ovary develops into fruit, and fruit encloses seed. Now, if you will observe the structure of, once again I am drawing the structure of female reproductive system. This is ovary, और इस ovary के अंदर यहाँ पर आपका ovule होता है. Now, this ovary develops into fruit, and so based on the development of ovary, the fruits may be of two types: true fruits and false fruits. False fruits. If the ovary develops into fruit, then it is true fruit. While except ovary, if other any other flowering part develops into the fruit, then it is called as false fruit. Like apple. Apple आपने देखा होगा, apple में ovary की जगह पे क्या होता है, thalamus वाला जो part होता है flower का, वो develop हो जाता है किसमें, fruit में. Then it is called as false fruit. Is it clear? So now the another thing, if you will observe the structure of fruit, तो fruit के 3 parts होते हैं. Fruit के how many parts are there? 3 parts are here. The outermost part is called as pericarp, the middle one part is called as mesocarp, and the last one, inner one, most inner one part is called as endocarp. Okay, I am giving you one example. Suppose you are eating mango. तो मैंगो की जो पील होती है सबसे बाहर वाली, जिसको हम निकाल के फेंक देते हैं, दिस इज कॉल्ड पेरिकार्प. और जो फ्लैसी पार्ट होता है मैंगो का, जिसको कि हम खाते हैं, क्योंकि मैंगो एक फ्लैसी फ्रूट है, तो फ्लैसी पार्ट जो है फ्रूट का, उसको हम बोलते हैं मीजो कार्प.
एंड उसके बाद आपने देखा होगा अंदर से गुठली सी निकलती है, ठीक है, एंड द हार्ड वन पार्ट, एंड दिस इज कॉल्ड एस, जिसके अंदर की आप देखोगे छोटा सा सीट प्रेजेंट होता है, दिस इज कॉल्ड एंडोकार्प. सो अ फ्रूट कंटेन्स थ्री रीजन्स, पेरिकार्प, मीजोकार्प एंड एंडोकार्प. समटाइम्स यू विल ऑब्जर्व वन अनदर थिंग, वॉट हैपन्स इन सम केसेस द फ्रूट फॉर्मेशन टेक्स प्लेस विदाउट फर्टिलाइजेशन. मीन्स कि ओवरी के अंदर जो आपका ओव्यूल है वो तो फर्टिलाइज हुआ ही नहीं और जो ओवरी है वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जा रही है. सच काइंड ऑफ फ्रूट्स आर कॉल्ड एस पार्थेनो, सच काइंड ऑफ फ्रूट्स आर कॉल्ड एस पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स. एंड आई एम गिविंग यू एग्जाम्पल ऑफ पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, इज बनाना इज द एग्जाम्पल ऑफ, बनाना इज द एग्जाम्पल ऑफ पार्थेनोकार्पिक फ्रूट इन विच विदाउट फर्टिलाइजेशन फ्रूट फॉर्मेशन टेक्स प्लेस. यानी फॉर्मेशन ऑफ फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन, ठीक है, इज इट क्लियर. सो बनाना इज एन एग्जाम्पल. और ऐसे जो फ्रूट होते हैं पार्थेनोकार्पिक जो फ्रूट होते हैं, इन फ्रूट्स में क्या होता है, सीड की फॉर्मेशन कभी भी नहीं होगी क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं होगा. तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो जाहिर सी बात है कि सीड फॉर्मेशन नहीं होगी, ठीक है. इसी से मिलता जुलता एक वर्ड और है इसको मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, एपोमिक्सिस. वट इज एपोमिक्सिस? इसी से मिलता जुलता तो इसी के साथ डिस्कस कर रहा हूँ. आई एम डिस्कसिंग अलॉन्ग विद द पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स फॉर्मेशन ऑफ सीड्स विदाउट फर्टिलाइजेशन, विदाउट फर्टिलाइजेशन. सो व्हाई आई एम डिस्कसिंग इट टुगेदर, बिकॉज यू माइट बी कन्फ्यूज. पार्थेनोजेनेसिस और पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स एंड एपोमिक्सिस में हम कन्फ्यूज करते हैं. पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स आर दोज फ्रूट्स विच आर फॉर्म्ड विदाउट फर्टिलाइजेशन ऑफ ओव्यूल, वाइल द एपोमिक्सिस और एपोमिक्टिक सीड्स आर दोज सीड्स इन विच द सीड्स आर फॉर्म्ड विदाउट द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन. तो ये सीड्स कैसे बनते होंगे? नाउ द क्वेश्चन इज, ये सीड्स अगर विदाउट फर्टिलाइजेशन बन रहे हैं तो कैसे बन रहे हैं? इसमें क्या होता है, जनरली अगर आप ओव्यूल का स्ट्रक्चर देखें तो ओव्यूल में सारी सेल क्या है आपकी, एक सेल क्या करती है कि ये आपका एम्ब्रियो सैक बना लेती है और एम्ब्रियो सैक में आपका डिवीजन होता है तो वो आपका क्या बनाती है, एक्सेल बनाती है इसके अंदर. तो इसमें क्या होता है, इसमें न्यूसेलस की कोई भी सेल क्या कर लेती है, सीधे सीधे क्या कर लेती है, विदाउट मियोसिस के ही सीधे एक गैमेट बनाती है और गैमेट जो बनेगा डिप्लॉइड गैमेट बनेगा एंड दिस डिप्लॉइड गैमेट विल कन्वर्ट इनटू सीड. इज इट क्लियर? सो दिस इज ऑल अबाउट एपोमिक्सिस. नाउ द लास्ट टर्म विच आई हैव टू डिस्कस, इट इज पॉली एम्ब्रियोनी, पॉली एम्ब्रियोनी. ओके, आई एम राइटिंग इट POLYEMBR एम्ब्रियो, पॉली एम्ब्रियोनी. ओके, नाउ आई एम गिविंग यू एग्जाम्पल. आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन दिस टॉपिक विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल. नाउ इट इज ऑरेंजेस आर अवेलेबल इन द मार्केट. यू कैन टेक आउट वन ऑरेंज, यू विल पील इट एंड टेक आउट अ सीड एंड स्क्वीज द सीड. जब आप सीड को स्क्वीज करेंगे तो आप उसके अंदर से निकलने वाले एम्ब्रियोज को काउंट कर सकते हैं. यू विल फाइंड आउट दैट देर आर वेरियस नंबर ऑफ एम्ब्रियोज आर देयर. दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ पॉली एम्ब्रियोनी. तो इसका मतलब है वेन मोर देन वन एम्ब्रियो इज प्रेजेंट इन साइड अ सीड देन द कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड एज पॉली एम्ब्रियोनी. सो हाउ पॉली एम्ब्रियोनी अकर्स, वंस अगेन आई एम शोइंग यू द फिगर. दीज आर द न्यूसेलस सेल्स. तो एक तो एम्ब्रियो से न्यूसेलस सेल्स में से आपने को पता होगा कि जो माइक्रोपाइलर एंड पे सेल्स होती हैं वो आपकी एम्ब्रियो सैक में कन्वर्ट होती हैं. बट इंस्टीड ऑफ वन एम्ब्रियो सैक, न्यूसेलस की जो अदर सेल्स हैं वो भी क्या करती हैं, एम्ब्रियो में कन्वर्ट होना स्टार्ट कर देती हैं और एक से ज्यादा क्या कर देती हैं, एम्ब्रियो फॉर्मेशन कर देती हैं. तो इसकी वजह से क्या देखने के लिए मिलता है, पॉली एम्ब्रियोनी. एग्जाम्स में एक क्वेश्चन आता है जरूर, गिव्स व्हाट इज पॉली एम्ब्रियोनी. तो आप बोलेंगे कि व्हेन मोर देन वन एम्ब्रियो इज फॉर्म्ड इन साइड द सीड देन द कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड एज पॉली एम्ब्रियोनी एंड वाई इट टेक्स प्लेस. सो वी कैन से दैट द सेल्स ऑफ न्यूसेलस सराउंडिंग द एम्ब्रियो सैक कन्वर्ट इन टू एम्ब्रियो एंड दे फॉर्म मोर देन वन एम्ब्रियो इन साइड अ सीड. एग्जाम में आता है क्वेश्चन की गिव सम एग्जाम्पल्स. तो पॉली एम्ब्रियोनी में आप एग्जाम्पल देखेंगे मैंगो, इसका एक एग्जाम्पल होता है, ठीक है, ऑरेंज इसका एक एग्जाम्पल होता है
और कोई भी आप देखेंगे कि सिट्रस प्लांट जो है वो सारे के सारे इसके एग्जाम्पल होते हैं. दिस इज पॉली एम्ब्रियोनी. द लास्ट टॉपिक विच कम्स इन द एग्जामिनेशन, वट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ एपोमिक्सिस. तो आप लिखेंगे, देखो आई एम एक्सप्लेनिंग वट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ एपोमिक्सिस. सिंस वी नो दैट देर आर वेरियस हाइब्रिड प्लांट्स आर अवेलेबल एंड वी नो वेरी वेल दैट हाइब्रिड प्लांट कंटेन ऑल डिजायरेबल करेक्टर्स. यानी कोई करेक्टर कहीं से उठा लिया, कोई करेक्टर कहीं से उठा लिया और सारे करेक्टर एक प्लांट में डाल दिए. अब देखिए, हाइब्रिड प्लांट हमने तैयार कर लिया. अगर हाइब्रिड प्लांट में हम सेल्फ पॉलिनेशन के लिए छोड़ देंगे या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए उसे हम छोड़ देंगे, तो हो सकता है कि द करेक्टर्स विच आर एक्यूमुलेटेड इन ए सिंगल प्लांट दे विल सेग्रीगेट. ये दोबारा से सेग्रीगेट हो सकते हैं जो एक ही प्लांट के अंदर सारे करेक्टर थे. ड्यूरिंग द लॉ ऑफ ड्यू टू द लॉ ऑफ सेग्रीगेशन दे कैन बी सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर. तो हमारी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी और हर बार हमें एक नया हाइब्रिड तैयार करना पड़ेगा. एंड द प्रोसेस ऑफ हाइब्रिडाइजेशन इज़ वेरी कॉस्टली, टाइम टेकिंग एंड वेरी एक्सपेंसिव प्रोसेस. ठीक है, सो If you want to make hybrid seeds, the process of apomixis can help the plant breeders for the production of the hybrid seeds. So, अगर हम without fertilization, asexual fertilization के asexual reproduction के through अगर हम hybrid seed बना लेंगे तो same character क्या रहेंगे, remain रहेंगे, ताकि जो बार बार का expense है, बार बार की मेहनत है, वो बर्बाद ना जाए. ठीक है, और same characters वाले seeds हमें available हो जाए. So, here this chapter completes. Tomorrow I will start the third one chapter, sexual reproduction in human beings, and I will send some questions or exercise questions for you also, and already I have sent some questions and I hope you will return the answers very soon to me. Thank you.